बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब ठीक होंगे। दोस्तों आज बात करेंगे खांसी के बारे में। दोस्तों दो तरीके की खांसी होती हैं, एक होती है सूखी खांसी दोस्तों, वो इन्फेक्शन से होती है। दूसरी जो खांसी होती है दोस्तों वो बलगम वाली होती है। तो दोस्तों बलगम वाली की आज बात करेंगे। दोस्तों खांसी जो होती है 80% खांसी दोस्तों इन्फेक्शन से होती है या फिर किसी मौसम बदलने के कारण होती है। दोस्तों खांसी होने के कारण कई हो सकते हैं, मौसम का बदलना या फिर ठंडी चीज़ें गर्म चीज़ें खाना, एक साथ खाना। दोस्तों उससे क्या होता है, मिट्टी वगैरह आने से भी इन्फेक्शन हो जाता है, गले में जम जाती है दोस्तों, खराश हो जाती है। ज़्यादा गर्मी में आकर ठंडा पानी पी लेना, ठंडी में ठंडा पानी पी लेना, कोल्ड ड्रिंक वगैरह पी लेना, आइसक्रीम वगैरह खाने से भी हो जाती है। दोस्तों आज बिल्कुल घरेलू नुस्खा, एकदम सरल नुस्खा बताने वाले हैं, खांसी रफू चक्कर हो जाएगी। और चैनल को करिए सब्सक्राइब ऐसे ही ज़बरदस्त नुस्खे पाने के लिए और फ़ायदा उठाइए। दोस्तों करना क्या है, नुस्खा नोट कीजिए। साफ़ की हुई अजवाइन लेनी है 1 ग्राम। दोस्तों स्क्रीन पर आपके दिख रही है, ये है अजवाइन, ये आपको साफ़ लेनी है, 1 ग्राम लेनी है। दोस्तों ये रात को आपको रोज़ रात को लेनी है, कम से कम 1 हफ्ते तक, जब तक खांसी ठीक ना हो। ज़्यादा से ज़्यादा 15 दिन ले सकते हैं। दोस्तों ये पान का बीड़ा है, इसमें 1 ग्राम ये डालें अजवाइन, 1 ग्राम पान के बीड़े में डालें और खिला दें बस। दोस्तों ये बहुत ही आला नुस्खा है, बिल्कुल आला दर्जे का नुस्खा है और ये आजमाया हुआ नुस्खा है। दोस्तों खांसी तो खांसी, इससे सूखी खांसी भी ठीक हो जाती है। दोस्तों ऐसे ही नुस्खे लेने के लिए बेल आइकन पे क्लिक करें और आपको जो है नुस्खे ऐसे ही मिलते हैं। चैनल बिल्कुल सब्सक्राइब करें। 100% आयुर्वेदिक दवा खाना है दोस्तों, एकदम असरदार नुस्खा है, आजमाइए और फ़ायदा उठाइए। अल्लाह हाफिज।